स्टडी मतलब नथिंग। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी मीटिंग पर। तो कैसे हैं दोस्तों? आप उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक कफ यानी खांसी। आज हम आपको खांसी के बारे में बताएंगे, कैसी होती है, क्यों होती है, ये सिम्टम्स क्या होते हैं, उसका ट्रीटमेंट क्या है। पहले हम आपको उसकी डेफिनेशन के बारे में बताएंगे। हम हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषा में बताएंगे, दोनों लैंग्वेज में बताएंगे आपको। चलो स्टार्ट करते हैं। इट इज़ ए नेचुरल रिफ्लेक्स दैट occurs when there is an irritation, blockage or infection in the throat or respiratory tract. It is a protective mechanism of the body that helps clear mucus, dust, smoke or other harmful substances from the air. अब हिंदी में ध्यान दीजिए। खांसी सामान्य प्रकार की प्रतिक्रिया है। यह तब होती है जब गले या श्वसन मार्ग, वायु मार्ग में कोई अवरोध, जलन या संक्रमण हो। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। खांसी शरीर का एक रक्षात्मक तंत्र है जो वायु मार्ग से बलगम, धूल, धुआं और अन्य हानिकारक पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। कॉजेज ऑफ कफ, खांसी के कारणों के बारे में बताएंगे। नंबर 1, कॉमन कोल्ड यानी सामान्य जुकाम। वायरल इन्फेक्शन लाइक द कॉमन कोल्ड आर द मोस्ट फ्रीक्वेंट कॉजेज ऑफ कफिंग। वायरल संक्रमण जैसे सर्दी जुकाम खांसी का सबसे आम कारण है, सभी को पता है। नंबर 2 है एलर्जी। एलर्जिक रिएक्शंस टू डस्ट, पोलन और पैट थंडर कैन ट्रिगर कफिंग। एलर्जी धूल, राग या पालतू जानवरों के बालों के प्रति एलर्जी होने पर भी खांसी हो सकती है। नंबर 3 है स्मोकिंग। स्मोकर्स ऑफन एक्सपीरियंस ए परसिस्टेंट कफ कॉमनली नोन एज स्मोकर्स कफ। ये तो सभी को पता है, धूम्रपान करने वालों में अक्सर खांसी की समस्या होती है जिसे स्मोकर्स कफ भी कहा जाता है। फिर है नंबर 4 एसिड रिफ्लैक्स। व्हेन स्टमक एसिड राइजेज अप टू द थ्रोट इट कैन कॉज कफिंग। इसको हिंदी में एसिड घाटा बोलते हैं। एसिड घाटा, पेट का एसिड जब गले तक पहुंचता है तो यह खांसी का कारण बन सकता है। नंबर 4 अस्थमा। ये भी आपको पता होगा। पीपल विद अस्थमा में एक्सपीरियंस कफिंग अलोंग विद शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग एंड व्हीजिंग। अस्थमा वाले लोगों को खांसी के साथ सांस फूलने व घबराहट की भी शिकायत हो सकती है। अब नंबर 6 इन्फेक्शन। मोर सीरियस इन्फेक्शन लाइक ब्रोंकाइटिस, निमोनिया और ट्यूबरक्लोसिस कैन ऑल्सो कॉज कफिंग। संक्रमण, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया या टीबी जैसी गंभीर बीमारियों के कारण भी खांसी हो सकती है। फिर है टाइप ऑफ कफ, खांसी के प्रकार। खांसी के 2 प्रकार होते हैं, सूखी खांसी और गीली खांसी, ड्राई वेट। नंबर 1 पहले पढ़े हैं ड्राई कफ के बारे में। This type of cough does not produce mucus and often leads to a scratchy or irritated throat. सूखी खांसी इसमें बलगम नहीं बनता है और गले में खराश होती है। वेट खांसी। This cough produces mucus which can sometimes be thick and discolored. गीली खांसी इसमें बलगम बनता है जो कभी कभी गाढ़ा और रंगीन हो सकता है। फिर इसके हैं सिम्टम्स ऑफ खांसी के लक्षण। शोर थ्रोट। नंबर 1 है शोर थ्रोट इरिटेशन और पेन ड्यू टू कंस्टेंट कफिंग। गले में खराश, लगातार खांसने से गले में जलन या दर्द महसूस हो सकता है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, डिफिकल्टी ब्रीथिंग स्पेशली द कफ इज सीवियर और रिलेटेड टू कंडीशंस लाइक अस्थमा और ब्रोंकाइटिस। सांस लेने में कठिनाई, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, खासकर अगर खांसी, अस्थमा या ब्रोंकाइटिस जैसे रोगों से संबंधित हो, ये तो आपको पता ही होगा। नंबर 3 विजिलिंग और स्क्वाइकी साउंड व्हेन ब्रीथिंग, ऑफन एसोसिएटेड विद अस्थमा और लंग इन्फेक्शंस। गड़गड़ाहट होती है, व्हीजिंग। सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज़ आना जो लगातार, आमतौर पर जुकाम, अस्थमा
अस्थमा या फेफड़ों के संक्रमण से जुड़ा होता है। नंबर 4 है चेस्ट पेन। डिस्कम्फर्ट और पेन इन द चेस्ट एरिया स्पेशली आफ्टर प्रोलॉन्ग्ड कफिंग। छाती में दर्द, लगातार खांसने से छाती में दर्द या असुविधा हो सकती है। नंबर 5 पर फटीग यानी थकान, इसके बारे में सभी को पता होगा। Feeling tired or weak, which can result from the physical exertion of constant coughing. इसका थकान, लगातार खांसने से शरीर थकान महसूस कर सकता है। Hoarseness, a raspy or strained voice due to throat irritation. आवाज़ का भारी होना, गले में जलन के कारण आवाज़ भारी या कर्कश हो सकती है। रनिंग नंबर 7 है रनी और स्टफी नोज। इन कॉमन केसेस वेयर कफ इज रिलेटेड टू ए कोल्ड और अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। बहती या बंद नाक, अगर खांसी, सर्दी या ऊपरी श्वसन संक्रमण के कारण हो रही है तो नाक बह सकती है या बंद भी हो सकती है। ये नंबर 8, नंबर 9 ऊपर नीचे हो गए हैं। नंबर 8 पे है headache which can occur from the pressure created by persistent coughing. सिर दर्द, लगातार खांसने से सिर में दर्द हो सकता है। और नंबर 9 पे है fever, elevated body temperature often seen in cases of infection like the flu, pneumonia और bronchitis. बुखार, शरीर का तापमान बढ़ सकता है जो अक्सर फ्लू, निमोनिया या ब्रोंकाइटिस जैसे संक्रमणों के साथ होता है। फिर नंबर 10 चिल और नाइट sweats, feeling cold and shivering or sweating at night, which can be linked to infections like tuberculosis. ठंड लगना या रात में पसीना आना, ठंड लगने की भावना या रात में पसीना आना जो कि तपेदिक जैसे संक्रमणों से जुड़ा हो सकता है, तो सभी को पता होगा। फिर आता है ट्रीटमेंट ऑफ कफ। द ट्रीटमेंट फॉर ए कफ डिपेंड्स ऑन इट्स अंडरलाइंग कॉज। For coughs related to allergies or the common cold, antihistamines, decongestant और cough suppressant may be used. It's important to consult a doctor if the cough is persistent or severe. Drinking plenty of fluid, getting adequate rest can also help alleviate cough symptoms. उपचार हिंदी में देखिए, खांसी का उपचार उसके कारण पर निर्भर करता है। अगर खांसी, एलर्जी या सर्दी जुकाम के कारण हो रही है तो एंटीहिस्टामिन्स, डिकंजेस्टेंट या खांसी की दवाई ली जा सकती है। लंबे समय तक बनी रहने वाली है गंभीर खांसी के लिए डॉक्टर से परामर्श लेना जरूरी है। पर्याप्त पानी पीना और आराम करना भी खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद करता है। धन्यवाद। आज की हमारी वीडियो खत्म हो गई है। आशा करते हैं आपको यह वीडियो अच्छी लगी, आपको कुछ समझ में आया होगा जरूर। तो हमारे साथ बने रहिए और ऐसे ही अलग अलग बीमारियों के को जाने और उनके सिम्टम्स, कारण, ट्रीटमेंट सभी के बारे में हम आपको बारी बारी बताते रहेंगे। धन्यवाद। Thanks for watching my video. Please like, comment, share and subscribe my YouTube channel Study Nothing.